हेलो। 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 जी हेलो सर, ये आपका वन क्योर फॉर ऑल डिजीज चैनल है आपका एक जी यूट्यूब। जी जी जी। सर, मैं क्या कहते हैं उत्तराखंड से बोल रहा हूँ, उत्तराखंड हम्म, स्टेट से। हम्म, सर मेरी एज 21 है हम्म, और अभी सर मेरे को ना, मैंने आपका चैनल देखा था तो उसमें आपने जैसे हाइड्रेशन डिहाइड्रेशन का बता रखा था हम्म, और वॉक एंड ड्रेस बता रखा था आपने। हम्म, तो मेरा मेरा अगर इससे फ्लूइड इनटेक का मैं आपको अपना बैकग्राउंड बताऊं, एक स्मॉल बैकग्राउंड बताऊं, तो हम्म, मेरा ऐसा था कि मैं मतलब स्टार्टिंग से अभी एक साल पहले मतलब मैं जिम करता था, अभी मैंने छोड़ रखा है। हम्म, 6-7 महीने हो गए हैं मेरे को। हम्म, तो उस समय मैंने मतलब बहुत पानी वगैरह अपना इनटेक फ्रूट्स वगैरह का बहुत बढ़ा रखा था। हम्म, और मेरे को ऐसा है स्कूल टाइम से, अभी मैं यूनिवर्सिटी में हूँ, 3rd ईयर में हूँ। हम्म, स्कूल टाइम से मेरा ऐसा था कि मेरे को कफ की बहुत प्रॉब्लम थी। हम्म, मतलब मेरे को कफ रहता ही था, हम्म, बहुत रहता था। और एक साल में मतलब मैं बीमार पड़ता था। हम्म, तो उसके बाद फिर दवाई ववाई ली मैंने, जैसे एलोपैथी वगैरह की, तो उसके बाद वो सही हो जाता था। हम्म, पर वो कफ रहता था मेरा, मतलब हम्म, मुश्किल से 1 महीने बाद वो फिर दोबारा से आ जाता था। हम्म, तो जैसे कि मैंने अब देखा है, ये आपका चैनल देखा है हाइड्रेशन डिहाइड्रेशन का, जैसे मैंने पढ़ा इसके बारे में आपका, हम्म, जो कोरा में भी आपने अपने आंसर्स दे रखे थे। हम्म, तो मैंने अभी थोड़ा, मेरे को 1-2 हफ्ता हो गया है, हम्म, तो मैंने अभी इसे ट्राई किया। हम्म, तो आपका एक वीडियो था जिसमें आपने कहा था कि एक पेशेंट थे आपके, हम्म, उन्होंने क्या कहते हैं 3 दिन में 36 आवर्स उसका टाइमिंग दे रखा था आपने, कि उसमें उन्होंने क्या कहते हैं अपनी बॉडी को डिहाइड्रेट रखा। हम्म, और उसके बाद क्या कहते हैं वो कफ वगैरह उनका जो, निकलना शुरू हो गया। हाँ जी हाँ हम्म, जी। हम्म, तो मैंने भी मतलब वही ट्राई किया। हम्म। मैंने वो 3 दिन रखा, 3 दिन से ऊपर हो गया था मेरे को वो। 3 दिन क्या किया आपने? मैंने तीन 3 दिन मैंने क्या कहते हैं अपनी बॉडी को डिहाइड्रेट रखा। नहीं, पर उसमें 36 आवर्स का मतलब तो 1.5 दिन होता है कि मतलब 1 दिन और 2 रातें। नहीं नहीं, वो क्या कहते हैं मैंने वो लेकिन ज्यादा कर दिया था। हम्म, मैंने वो ज्यादा रखा। मेरे को मतलब इतना प्यास नहीं लग रही थी, तो मैंने हम्म, इसलिए वो थोड़ा कंटिन्यू रखा। ठीक है। तो मेरा में वो 3 दिन पहुंच गया था। हम्म, अप्रोक्स देखो तो 3 दिन मतलब हो ही गया था, वो 3 दिन हम्म, टच कर हम्म, दिया था उसने। हम्म, तो हुआ ये कि मेरे को फिर रात को प्यास लगी, तीसरे दिन रात को मेरे को प्यास लगी। हम्म, तो मैंने थोड़ा सा पानी पी लिया। हम्म, लेकिन अभी भी मेरे को थोड़ी प्रॉब्लम ये आ रही है कि जैसे मैं सुबह उठता हूँ ना, हम्म, तो सुबह उठूंगा मैं, तो सुबह मेरे को क्या कहते हैं छींकें बहुत आती हैं, मतलब हम्म, कफ रहता है मेरे। हम्म। और छींकें मेरे को लगातार आती ही है, मतलब तो फ्रिक्वेंटली आपका रहता है वो। 3 दिन तक आपने डिहाइड्रेट किया, उसके बावजूद भी छींकें कम नहीं हुई? नहीं सर, मैंने 3 दिन रखा, ये कंटिन्यू रखा। हम्म, पर क्या कहते हैं मतलब 3 दिन जब मैंने रखा, 3 दिन जो वो पीरियड था, हम्म, उसमें मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं आई, मतलब ऐसी हम्म, छींके वगैरह मेरे को नहीं आई। हम्म, मेरे को ये कब रहता है, मेरे को रहता है जब मैं सुबह उठता हूँ। हम्म, जब मैं सुबह उठूंगा तो सुबह मेरे को रहेगा ये, जब सुबह मैं उठूंगा मुंह हाथ धोऊंगा, हम्म। तो तब मेरे को छींके आएंगी, आपका क्योंकि ये जो नजला सा। डिहाइड्रेट करने का कफ वगैरह कम हुआ नहीं हुआ? सर जब मैंने डिहाइड्रेट किया, हम्म, सर कफ मेरे को कैसे रहता है, कफ मेरे को ऐसे रहता है कि मैं मतलब जैसे गले में ये हम्म, ऐसा रहता है मेरे को थोड़ा हम्म, वो। हम्म। ऐसा नहीं कि मेरे को फील होता है कि मेरा क्या कहते हैं नहीं, तो लंग्स में जैसे बहुत नाक ज्यादा को ब्लो आउट करते हैं तो वो करने से सुबह जैसे आप साफ करते हैं गला, तो निकलता नहीं है कुछ भी? निकलता है सर, मतलब उसी में मेरे को थोड़ी प्रॉब्लम आती है। मैं सुबह उठूंगा तो मेरे को सुबह छींके आती है। हम्म, सुबह मेरी नाक में भी थोड़ी इचिंग सी रहेगी, वो अजीब सी जैसे नजले में होता है हम्म, सुबह। लेकिन वो मुश्किल से, जैसे अभी आज जैसे मैं सुबह उठा तो वो हम्म। मेरे को रहा। मैं कल रात को थोड़ा देर सोया था, तो मैं उठा अभी 11 बजे करीब उठाऊंगा तो मैं जब उठा तो वो मेरे को रहा, मतलब छींके आई मेरे को। आप एक काम करो, आप ना आज आज कितना पानी पीने का प्रोग्राम है आपका? सर मैंने अभी तक तो कोई पानी नहीं पिया है। मैंने अभी अपनी मील ली है, लंच लिया है मैंने अपना। आप दूस जी जी जी। खाना खाने से पहले एक 90 मिनट और 45 मिनट पहले ना पानी ले लो। जी अच्छा सर। और एक एक गिलास ले लो, उसमें ना छोटा चम्मच जो होता है उसका 1/4 चम्मच नमक डाल लो। जी सर। तो 3 दिन तक आप करीब करीब 9 गिलास पानी पियो, और हर एक पानी में 1/4 चम्मच नमक डाल लो। सर जैसे मेरी अभी मैं, जैसे पहले मैं जब जिम वगैरह ये फॉलो करता था, तो हम्म, उसके बाद भी मैंने मील थोड़ा ऐसा रखा था कि मैं जैसे छोटे छोटे मील होते थे हम्म, वैसा लेता था। लेकिन अब मैंने वो जो मील है वो 3 ही मील कर रखे हैं, हम्म, ब्रेकफास्ट,
आपका लंच और एक आपका ये डिनर है। तो इसमें कहने का मतलब है कि 90 मिनट्स पहले एक गिलास पीना है मेरे को, उसके बाद 45 मिनट्स पहले हाँ, और एक खाने के साथ। एक खाने के साथ। तो जो आपका इनफेक्ट खाने के साथ वाले पानी में नमक मत डालो, जो शुरू के 2 गिलास ले रहे हो ना 90 मिनट्स और 45 मिनट्स पहले, उसमें जी जी चौथाई जी चम्मच नमक डाल दो। जी सर। तो उससे आपका जो ये प्रॉब्लम है ये परमानेंटली ठीक हो जाएगा, क्लीन अप हो जाएगा। आप इसको ओके। 2-3 दिन तक कर लो। 2-3 दिन तक कंटिन्यू रखूं मैं ऐसे? तो सर अभी तो मैंने जैसे लिया नहीं है, अब जो मैं ले लो। डिनर पे आऊंगा तो तभी कंटिन्यू कर सकता हूँ ना मैं ये? हाँ। ओके ओके सर। और आपका स्लाइवा का क्या हुआ? आपने जब ये डिहाइड्रेट वगैरह किया तो स्लाइवा वगैरह इंक्रीज हुआ? सर हाँ, मतलब सलाइवा तो मेरा अच्छा था, मतलब मेरा ऐसा नहीं था कि मेरे को मुंह में, मैंने से जब ये स्टार्ट किया ये आपका हाइड्रेशन डिहाइड्रेशन, तो मेरे को मतलब रहा, मतलब थोड़ा रिलीफ भी रहा। पहले मेरा ऐसा था कि मैं जब सुबह उठता था नहा के नहाने के बाद जैसे मैं पढ़ने बैठता था, तो जैसे मैं कुछ पढ़ रहा हूँ वगैरह, तो मेरे को दिन में ऐसा होता था कि लंच के बाद मैं पढ़ने वगैरह कुछ बैठ रखा हूँ तो मेरे को सब नींद आ जाती थी। मेरा मतलब एनर्जी लेवल बहुत बहुत ही ज्यादा, मैं बैठ जाता था बिल्कुल। लेकिन जब मैंने ये स्टार्ट किया आपका ये हाइड्रेशन डिहाइड्रेशन वगैरह, तो मतलब है मतलब लगता है कि मतलब मैं बैठ सकता हूँ, मतलब काफी, मतलब पूरे दिन मतलब जग सकता हूँ एक तरीके से। पहले मैं दिन में सोता था, मेरे को अपने आप ही नींद आ जाती थी। नहीं वो तो ठीक है, बस स्लाइवा का कैसे? पहले स्लाइवा आपको पहले से था या इसके बाद आपको इंक्रीज हुआ या नहीं रहा हुआ, उतना ही रहा? सर स्लाइवा का सर मैं आपको ऐसे नहीं बता सकता कुछ कि मैंने स्लाइवा में कुछ ऐसा कुछ एक्सपीरियंस वगैरह किया है, पर जैसे आपने अपने उसमें बताया था कि हम जितना ज्यादा पानी पीते हैं उतना मतलब ड्राई माउथ रहता है आपका, तो मेरे साथ मतलब ऐसा ड्राई वगैरह कुछ नहीं रहा, मतलब स्लाइवा भी मेरा सही था, अच्छा था, पहले से ठीक था। जी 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 जी। ठीक है, तो आपका टोटल पानी का इंटेक कितना होता था? सर पहले तो मेरा पानी का इंटेक ऐसा रहता था कि मैं खाने से पहले मतलब ऐसा नहीं कि मैं बिल्कुल कैलकुलेट करके रखता था, बट ये रहता था कि जब जिस जिस टाइम मतलब मैं जिम करता था उस टाइम मेरे को थोड़ा रहता था, मेरा डाइजेशन प्रॉब्लम रहता था, क्योंकि मतलब बहुत ज्यादा इंटेक रहता था मेरा कैलोरी। तो उस समय मैंने थोड़ा पढ़ा था इसके बारे में, तो उसमें लिखा हुआ ऐसा आया था कि अगर आप जैसे खाने से 1 घंटे पहले 2-3 गिलास अगर आप पानी ले लेते हो तो आपका जैसे हाइड्रोक्लोरिक एसिड बढ़ जाता है, तो आपका डाइजेशन वगैरह में अच्छा हो जाता है मतलब। तो मैं वैसे कर लेता था कि मतलब कैलकुलेट नहीं करता था, मतलब ऐसी अप्रोक्स लगा लेता था कि अब मैं खाना खाने जा रहा हूँ तो मैं पानी पी लेता हूँ। दूसरा सर मैं ऐसे करता था कि मैं रोज सुबह उठ के, अभी तक मतलब 1 हफ्ते से मैंने ये छोड़ रखा है, 1 हफ्ते से ज्यादा हो गया होगा, और मैंने घर में भी मना कर दिया, जैसे मेरी मम्मी भी यही फॉलो करती थी। ऐसा आता था कि हम जैसे सुबह उठते थे तो पानी गर्म करके 2-3 गिलास से मैं पी जाता था। मेरे को प्यास नहीं लगती थी, ऐसा नहीं होता था कि सुबह उठ के मुझे प्यास लग रही है, बिल्कुल भी कोई इच्छा नहीं होती थी, पर मैं फिर भी गर्म किया पानी और 2-3 गिलास मैंने पानी तब पी लिया। पहले सर अगर मैं बताऊं मेरा वाटर इंटेक बहुत ज्यादा था। आपका स्पोर्ट्स बैकग्राउंड क्या है? आपका खेलते वगैरह है? सर स्पोर्ट्स बैकग्राउंड ये है मेरा कि ऐसा कुछ मतलब मैं खेलता नहीं हूँ, जैसे कॉलेज में कभी कभार हो जाता है क्रिकेट वगैरह, वो तो सर ऐसी था, बट जिम में करता था, मतलब 1 साल मैंने कंटिन्यू जिम किया है। कितना? 1 घंटा? सर 1 घंटा, हाँ 1 घंटा लगा के चलो, 1 घंटे से ज्यादा। अच्छा, 1 घंटे से ज्यादा। तो पसीना वगैरह अच्छा निकलता था उसमें? हाँ पसीना तो सर मेरे को बहुत आता है सर। पसीने की मेरे को एक और इश्यू है सर, जैसे गर्मियां आती हैं तो मेरे ना सर हाथों में और मेरे पैरों में पसीना बहुत आता है। जैसे अगर मैं स्लीपर्स पहनूंगा ना, और अगर मेरे को आप मार्केट भेज दोगे तो मैं बीच रास्ते में मतलब मेरे पैरों में इतना पसीना आ जाएगा कि मैं चल नहीं पाऊंगा। तो इसलिए मैं गर्मियों में चप्पल पहन के नहीं जाता, मैं गर्मियों में भी जूते पहन के निकलता हूँ बाहर। मेरे साथ ये इशू है, मतलब स्टार्टिंग से मेरे साथ ये इशू है बचपन से ही। मे भी शायद हो सकता है वो जैसे आपने बताया था कि पानी तो मैं पीता ही था, मतलब काफी पीता था पानी। इसके अलावा फ्रूट्स वगैरह भी लेते थे काफी? हाँ सर फ्रूट्स वगैरह का भी इंटेक मेरा अच्छा था। जैसे फ्रूट्स में मैं आपका केले तो मतलब रोज ही खाता था, केले वगैरह हो गया, और बाकी सर गर्मियों में मैंने आम भी बहुत खाए। और दूध वगैरह? दूध का तो सर बचपन से था, मेरा बचपन से ही था दूध। मैंने अब जाके आपका 1 हफ्ते से मैंने कोई भी मतलब ऐसा दूध का बना हुआ प्रोडक्ट नहीं लिया है।
उससे पहले सर मेरा ऐसा था कि मैं रोज रात को 1 गिलास दूध पीऊंगा और जिम के टाइम में ऐसे करता था कि दिन में मैं जब वो मैंगो शेक बनाता था तो उसमें भी कम से कम 1 गिलास तो दूध रहता था मेरा। तो दूध मैंने मिल्क प्रोडक्ट मैंने बहुत खाया है, पनीर वगैरह मतलब ये चीजें मैंने बहुत खाई है। ठीक है। वो मैंने अभी छोड़ा है, मतलब ये लगा लो आप 1 हफ्ते से थोड़ा ऊपर हो गया है। तो मैंने ये चीज अभी कम्प्लीटली छोड़ दी है। ओके जी ठीक सर। है, होपफुली देखते हैं हफ्ता 10 दिन में और थोड़ा सा आपको बेटर हो जाएगा। तो मैं ये भी पानी का जो आपने बताया है ये कंटिन्यू रखूँ ना सर? हाँ जी हाँ जी। सर कुछ टाइम आप मेरे को बता दें अगर कि कब तक कितना रखूं मैं, मतलब मैं या फिर आपको मतलब आराम पे डिपेंड करता है कि जब मेरे को आराम आएगा तो तब मतलब थोड़ा। नहीं, मैं आपको एक शेड्यूल भेज देता हूँ, 31 दिन का बनाया है। आप डे वाइज भी उसको फॉलो कर लीजिए। आपने हफ्ता भर तो कर ही लिया है, जी तो आप जी डे सर। वाइज उसको चेंज करते रहिए फ्लूइड इनटेक को, दैट्स ऑल। तो मैं आपको ओके ये नंबर सर। पर व्हाट्सएप है ना? जी सर, मैं आपको उसमें व्हाट्सएप पे एक ऊपर से हम्म, एक हाय वगैरह ठीक मैसेज भेज देता हूँ, ठीक है, आप उस पे मैं भेज भेज देता हूँ आपको। दीजिएगा। जी ठीक, सर। थैंक यू। ओके, थैंक यू सर, थैंक यू सर।